वीडियो और आपका आज की वीडियो में स्वागत है। और आज जो वीडियो हम लेकर आए हैं उसका टाइटल है When India spoke to Pakistan। Well, see, कैसे होता है और वीडियो क्या है, इंटरेस्टिंग तो लग रही है। लेकिन देखने से पहले इस वीडियो का चैनल का ओरिजिनल लिंक जो है आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा हमारे दूसरे चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। चलिए देख लेते हैं वीडियो। फटने वाला है बोला था पटने वाला है। निहारी बुर्का बंजो इमरान खान मैम अमेजिंग स्किन मलाला कोक स्टूडियो ग्रेट फूड ब्यूटीफुल आईज इतना जेहाद क्यों है वहाँ पे अली जफर टेररिस्ट अटैक क्रिकेट लेट गर्ल्स स्टडी हॉट वुमन या Population, diversity, enemies, family, celebrities, mithai, dance, brotherhood, beautiful, orange, Gandhi, war, very difficult to get in, Panther to jung, the Wagha border, Bollywood, wo kaun hai Manmohan Singh? Interesting hai. आपको स्वतंत्र दिन की शुभकामनाएं। बात जो हमेशा करती है कि पाकिस्तान 14 अगस्त में हुआ है तो इसका मतलब पाकिस्तान इंडिया से ज्यादा बड़ा है, तो यार थोड़ी तो रिस्पेक्ट दे दिया करो। एक दिन सडनली वन डे एवरीबॉडी बिकम्स लाइक अ पैट्रियोटिक सिटीजन ऑफ द कंट्री। एग्जैक्टली You will find people over here who are crazy about Shahrukh Khan. Like, no, not Shahrukh Khan, Madhuri Dixit. Are you Salman Khan fan by any chance? No, I am not Salman Khan fan. Yes, I'm not. Thank God. Yeah, we can talk. From Pakistan to India, everyone's a fan of Yo Yo Honey. I was a fan from the first song. I don't know if you've heard of it or not. It's not something Which to be very proud song? Of. It's not something to be very proud of. No, I've heard of his first song. Yeah, I have. It's not. It's not something we should be proud of. Let's not say the name. But we all know what the first song of Yo Yo Honey Singh was. Honey Singh, did you see the new condom ad? Is that aired in Pakistan as well? Which ad? सबसे पहले अनुराग कश्यप साहब के घर पे घंटी बजानी है, मिलना है। आपको पता है उनका एड्रेस? I'm also a huge Shahrukh Khan fan. Just saying. You know, it's not something that, you know, I tell publicly to people, but I'm secretly sitting in a room somewhere. I do like that guy. You like Bollywood, yeah? Not much, but basically the ones who actually, you know, bring up their oof, which actually have a very good story, basically, and good actors. Right. I love Devdas. You're a Chelsea fan, okay. I'm an Arsenal fan. Yeah, and what about you? Yeah. Arsenal fan. I'm an Arsenal fan. Yeah. Right, Arsenal congratulations, fan. Man. You won the Community Shield. Yeah, second trophy in 10 years, maybe, yeah. Do you know India, like, India has won each and every single match in the World Cup till now with Pakistan, right? Oh no. Trust me, if you look at the overall record, Pakistan has won more against India. Okay. Cricket ki. How are like Pakistani boys? Are there any Pakistani boys? Two guys in Pakistan. They're cute, but I think the girls are a lot better. Yeah. Pakistani boy. You have a girlfriend? Apparently I do. You will see a lot of pretty girls over here. Ek dafa tum aao, you would fall in love with girls. I think I have more crushes on girls than boys. So, do you have any boyfriends? Do I have any, sorry? The guys over here are better too. Isse to kaafi acche hote hain, magar
वो थोड़े बहुत गोरे होते हैं ना, तो गोरे लड़के इतने अच्छे लगते हैं, गोरी लड़कियाँ अच्छी लगती हैं. You have a boyfriend? Are you dating someone? Sorta, yeah, kinda. I will look you up on Facebook and like let's please chat do. Up some more, man. Yeah, please do. Yeah, great. The profile name is Mars Harris. There's going to be a picture with the girl. Oh, perfect, man. Yeah. Oh, there'll be a picture with the girl. Quite the player you are. Yeah. Quite the player you are. They see me rolling. They hating. If you get a chance, do come to Karachi. It's an amazing city. Tum kabhi Jaipur gayi ho? Nahi. जयपुर नहीं गई यार, मुझे जाना है. ठीक है, मुझे जाना है, कुछ करो ना. हाँ, मैं बोल देती हूँ इनसे. आप पाकिस्तान कब आएंगे हमसे मिलने? सर, आप वहाँ से मुझे वीसा भेजो तो मैं निकल जाऊँ यहाँ से अभी कल का कल ही. अब अगली बार आएंगे तो फोन करना जरूर. लेकिन आप नाइस टॉकिंग टू यू. नाइस टॉकिंग टू यू एंड अ हैप्पी इंडिपेंडेंस डे अगेन. बाय टू यू डियर. बाय बाय. All the best for whatever you do in the future. This journey, thank nice you. Talking to you. You too, you too. Thank you so much. Bye. Okay, thanks. Bye. जब मैंने उनको पहला एफए इंडिपेंडेंस डे बोला, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं पाकिस्तान में फोन करूँ, सामने से फोन उठा के मुझे ना मार दे. But actually really cool. The boyfriend question was out of like we were not expecting, but okay. Just like genuinely amazing stuff about how much they know about us compared to what I feel like I know about them. It's really sad. Even on Facebook, whenever I, you know, there's a post related to Pakistan, India, I always, you know, manage to go and read the comments and I see how Indians are cursing Pakistan and Pakistanis are cursing Indians, and then I'm like, just like, you know. जब नो नेट का पहले यूज़ सीखा था तब पाकिस्तान के रूम में जाके सिर्फ गाली गलौज ही करता था, मगर आज पहली बार पता चला कि पाकिस्तान के लोग भी इतना अच्छा बात करते हैं. वो अपने बारे में इतना बता नहीं रही थी, मैं उनसे पूछ रहा था, लेकिन मैं काफ़ी ज़्यादा बोल रहा था अपने जो मुझे दिल चाह रहा था. यार एक होती है ना कुछ बातें जो कि आप नहीं बोल पाते, और काफ़ी सुनने वाली थी तो सुन ली आप. Lovely, lovely talking to him. I never felt that he's a stranger to me. It is like I'm speaking to any other friend of mine. सब मुल्कों में कुछ ऐसे लोग रहते हैं जो खुदा बात करते हैं. सब एक जैसे नहीं होते. अपने उंगली सब एक जैसे नहीं होते. बहुत मज़ा आया उनके साथ बात करके, और फर्स्ट टाइम था तो मुझे तो और खुशी हुई क्योंकि इससे पहले मैंने किसी इंडियन से बात नहीं की. वीडियो की अगर बात करें ना, तो मैंने भी जब फर्स्ट टाइम अपनी ज़िंदगी में इनके यूट्यूब स्टार्ट करने से पहले जब वो एक इंडियन दोस्त है मेरा उससे बात की थी, तो मेरे दिल में भी बहुत सारे सवाल थे कि पता नहीं कैसे बात करेगा, करेगा भी कि नहीं भी करेगा. तो ये बहुत चीज़ें जो है ना हम लोगों में, यानी कि वहाँ के लोगों में भी और यहाँ के लोगों में भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन ये इन चीज़ों को लेकर पाई जाती हैं. लेकिन उसके बाद जब आप एक बार बात करना शुरू करते हैं ना, तो आपको ये फीलिंग होना शुरू हो जाती है कि यार सेम लोग हैं, कोई डिफरेंस नहीं है. अच्छा, मुझे लगता है कि जब हम एक दूसरे को नहीं जानते तो बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होती है और बहुत सारी गलत फहमियां भी होती हैं. जब बातचीत होना शुरू हो जाती है तो हमें लगता है अरे ये तो हमारे जैसे ही है, हमें तो कोई डिफरेंस है ही नहीं है, एक जैसे सोचना और बातचीत बोलने का तरीका और यू नो बातें, क्यूरियोसिटी होना कि इनकी लाइफ कैसी होती है, कैसे रहते हैं, हमारी लाइफ कैसी है, हमारी शादियों में किस तरीके से रस्म और रवाज होते हैं. और जब बताया जाता है अरे यही चीज तो यहाँ पर होती है, मतलब आप लोगों ने हमसे ली हुई है, इस तरह की बातें होती हैं, तो बाकी में बहुत अच्छा लगता है. और मुझे ऐसा लगता है कि कम्युनिकेशन गैप जो इतनी देर रहा है वो कम होना चाहिए. और ये वीडियो बहुत अच्छी है इस चीज को लेकर, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने एक साइड पर इंडियंस को लिया, एक साइड पर पाकिस्तानियों को लिया और उन्होंने बात की, तो उनके चेहरों पर यू नो वो एक्साइटमेंट नजर आ रही थी. और जिस तरीके से वीडियो में एक लड़के ने भी बोला कि लाइक मुझे बड़ा अच्छा लगा क्योंकि मैं तो पहली दफा किसी इंडियन से बात कर रहा था, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा. तो अगर मैं देखूँ ना, ऑलमोस्ट हर बंदे में ये चीज पाई जाती है, पाकिस्तानी में, अगर मैं पाकिस्तानियों की बात करूँ, कि वो इंडियंस को लेकर मतलब होते हैं कि हम लोग बात करें या ये लोग कैसे हैं, जाने इनके बारे में, तो उनको क्यूरियोसिटी होती है. देखिए ना, अभी आपने बात की ना बैरियर की, तो नो डाउट हमारे और इंडिया के बीच, यानी पाकिस्तान और इंडिया के बीच है एक बहुत बड़ा कम्युनिकेशन बैरियर है. लोगों में इतनी ज्यादा बात नहीं होती, लोग
एक दूसरे को उस तरह नहीं भी समझते जिस तरह समझना चाहिए, लेकिन जैसे अगर इस वीडियो की बात करें, जो 6-7 लोग थे इन्होंने बात की एक दूसरे से, इससे पहले इन्होंने बात नहीं थी की, तो उन लोगों के जो है व्यूज चेंज हुए होंगे। तो इसी तरह बात करने से ही मसले हल होते हैं, बात करने से ही रस्ते खुलते हैं। तो मुझे तो वाकई में ओवरऑल इनका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगा, जिस तरह उन्होंने हर एज के जो है लोगों को जो है उन्होंने अपनी वीडियो में लिया है। ओल्ड एज भी थे, मिडिल एज के लोग भी थे, और जो है यंगस्टर्स भी थे। तो सबकी एक दूसरे से बातचीत करवाई, सबको एक दूसरे से इंट्रोड्यूस कराया, और ये बताने की कोशिश की कि आप कम से कम एक दूसरे से बात करके देखें तो सही। बिल्कुल। और जैसे वीडियो स्टार्ट होती है, सबसे पहले वो एक दूसरे के बारे में क्या मतलब उनकी परसेप्शन है उसके बारे में वो जानते हैं कि जब इंडिया का नाम लिया जाए तो आप क्या सोच रहे, जब पाकिस्तान का नाम लिया जाए तो आपके जहन में क्या चीजें आती है। एंड आई एम श्योर बात करने के बाद काफी सारी चीजें जो उनसे हैं वो उनकी मतलब सॉर्ट आउट हो जाती हैं कि नहीं ये इस तरह से नहीं है। जैसे एक सीनियर जो अंकल थे उन्होंने बोला कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती, अच्छे बुरे लोग हर जगह पर होते हैं, खराबियां पैदा करने वाले भी लोग होते हैं, और बस उन खराब लोगों की तादाद थोड़ी कम है, लेकिन ये कि मुझे ऐसा लगता है वो डोमिनेट ज्यादा है। वो डोमिनेट, जैसे कि वीडियो के एंड में एक और लाइक देयर वाज अ गाय जो बोल रहे थे कि मैं हमेशा जब भी पाकिस्तान वो चैट रूम में जाता था तो मैं बहुत बुरा भला कहता था, और यू नो इस तरह की बातें हैं जो कि एक नॉर्मल चीज है, पाकिस्तानी भी करते हैं, इंडियंस भी करते हैं, लेकिन बात करने के बाद उनकी सोच बिल्कुल चेंज हो गई। तो मुझे ये चीज बहुत अच्छी लगती है। मैं कहती हूँ आजकल का टाइम तो इतना एक एडवांस टाइम है कि लाइक हम लोगों को एक दूसरे की गलत फहमियां दूर करनी हो ना, तो हमारे पास बहुत सारी चीजें हम गलत फहमियां दूर। अच्छा, मुझे यहाँ से याद आया कि जब याहू मैसेंजर चलता था उसके चैट रूम्स चलते थे, तो तब जो है मैं भी इंडिया के जो रूम्स थे चैट रूम्स थे उन्हें मैं जाके ज्वाइन करता था। बहुत अच्छा लगता था लोगों से बातें करना, लेकिन उस टाइम इशू ये था कि उस टाइम व्हाट्सएप नहीं था उतना। हाँ, लेकिन याहू मैसेंजर एक बहुत अच्छा लाइक टाइम था। लेकिन उसके बाद याहू मैसेंजर को पता नहीं क्या हुआ, उन्होंने अपने चैट रूम्स ही बंद कर दिए, लेकिन जितनी देर तक उनके चैट रूम्स रहे हैं बहुत अच्छा टाइम रहा। बहुत हाँ, आप डिफरेंट कंट्री के लोगों के साथ मतलब कम्युनिकेट करते थे, और मुझे इतना मतलब ने एक यू नो मुझे थोड़ा नॉस्टैल्जिक कर दिया, क्योंकि जब याहू मैसेंजर था तो हम लोग क्या आते थे, क्योंकि एक ही कंप्यूटर होता था घर में, तो अभी मेरी बारी है, इतने घंटे मैंने इस्तेमाल कर लिए, अब हम उठ गए फिर साइन आउट किया जी अब मेरी बारी है, तो मतलब अपने अपने आईडी बनाए होते थे। और सबसे अच्छी वहां पे चीज थी कि कम्युनिकेशन बैरियर नहीं था, लोग जो है वो हर कंट्री के वहां पे लोग होते थे, और आप जो है किसी भी चैट रूम में जाके जो जिसमें गुंजाइश हो, जगह खाली हो, वहां जाकर चैट करना शुरू कर दें, तो अच्छा वक्त था वो भी। लेकिन इस अगर वीडियो की बात करें तो जिस बंदे ने ये कॉन्सेप्ट यानी कि दिया है उसको वाकई हैट्स ऑफ है कि उसने इतने बुरे टाइम में भी इतना अच्छा कॉन्सेप्ट दिया। ये थोड़ी वीडियो पुरानी है, बेशक पुरानी है, कितनी पुरानी है, 2 साल पुरानी होगी, 3 साल, चलो 5 साल पुरानी है ना, 25-30 साल पुरानी तो नहीं है ना। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ना अब टाइम ऐसा आ गया है कि जब कि हम लोगों को इन चीजों को समझना चाहिए। वेल, हम लोगों को तो बहुत मजा आया आज की वीडियो देखने का, मतलब ये हमारी सेकंड वीडियो है जिसमें इंडिया और पाकिस्तान की फिर से बात हो रही है। इससे पहले जो हम लोगों ने रूअफ्सा वाली वीडियो देखी, तो प्लीज जिसने नहीं देखी वो जरूर देखे, क्योंकि वो मुझे बहुत पसंद आई है, और अपने कॉमेंट्स वहां पर जरूर दीजिएगा। और मैं उसमें एक चीज बोलना भूल गई थी, और वो ये कि आप लोगों में से कौन कौन रूअफ्सा पीता है ये भी हमें जरूर बताइएगा, ये हम लोगों ने नहीं बोला। तो इसी के साथ अब हमें दे जाते हैं, और ये भी बताइएगा कि कितने हमारे सब्सक्राइबर्स हैं जो इंडियन जो सब्सक्राइबर्स हैं वो उनके पाकिस्तान फेलोज से हैं। हाँ, ये भी बताइए कि आपके कितने, हाँ बिल्कुल, हमारे अलावा आपके कितने दोस्त हैं पाकिस्तान से, ये भी जरूर बताइएगा। तो चलिए अब हमें दे जाते हैं वीडियोस करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब वीडियोस करें, कीप अस इन योर प्रेयर्स, टिल देन गुड बाय।